बरकता अजीज तलबा और तलबात आज की उर्दू की ख़वायद की क्लास में आप तमाम का इस्तेबाल है अजीज तलबा और तलबात आज हम उर्दू खवायद से जो कि यह हमारा सबक नंबर तेरह है आज हम सीखेंगे फेले हाल किसे कहते हैं फेले हाल किसे कहते हैं फेले हाल के कितने अकसाम हैं और साथ ही साथ इस वीडियो के अख्ताम पर आपकी जांच के लिए हम यहां पर सवाल पेश करेंगे और आप उन सवाल के जवाब दें और अपनी आप जांच करें तो चलिए आज की क्लास का हम आगाज करते हैं अब हम देखेंगे कि फेले हाल यानी सबसे पहले हम फेले हाल की तारीफ को देखेंगे। फेले हाल की तारीफ यह है कि वो फेल है जो मौजूदा जमाने में क्या जा रहा हो फेले हाल की पहचान यह है कि फेल के साथ ता ती या रहा रही रहे आता है फेले हाल वो फेल है यानी वो काम है जो मौजूदा जमाने में क्या जा रहा हो फेले हाल की पहचान ये है कि फेल के साथ ता ती या रहा रही रहे आता है इसे कहते हैं फेले हाल चलिए अब हम यहां पर फेले हाल की चंद मिसालें देखते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से फेले हाल की तारीफ समझ में आए सबसे पहला है मिसाल सबसे पहली मिसाल है सबसे पहली मिसाल इस तरह है कि अहमद लिखता है अहमद लिखता है यानी अब वो लिख रहा है इसलिए फेले हाल की मिसाल है इसलिए यहां पर ता है आया है दूसरी मिसाल देखेंगे फातिमा पढ़ती है यहां पर ती है आया है फातिमा पढ़ती है तीसरी मिसाल रेल जा रही है यहां पर रेल जा रही है यहां पर रही आया है ये भी फेले हाल है इसी तरीके से लड़के खेल रहे हैं यहां पर रहे ये भी फेले हाल है तो ये थी फेले हाल की तारीफ और फेले हाल की चंद मिसालें अब हम देखेंगे कि फेले हाल के अकसाम कितने हैं फेले हाल के अकसाम फेले हाल की चार किस्में हैं फेले हाल की चार किस्में हैं वो कौन कौन से हैं देखेंगे सबसे पहले है फेले हाल मुतलक, फेले हाल मुतलक ये फेले हाल की पहली किस्म है दूसरी किस्म है फेले हाले ना तमाम फेले हाले ना तमाम ये फेले हाल की दूसरी किस्म है और तीसरी किस्म है फेले हाले एहतमाली फेले हाले एहतमाली ये फेले हाल की तीसरी किस्म है और चौथी किस्म है फेले हाले मुजर्रा फेले हाले मुजर्रा इस तरीके से फेले हाल की ये चार किस्में हैं अब हम हरे के तालक से यहां पर मालूमात हासिल करेंगे कि फेले हाल पहले हाल मुत की तारीफ क्या है और इसकी मिसालें क्या है फेले हाले ना तमाम की तारीफ क्या है और इसकी मिसालें क्या है फेले हाले क्या है और इसकी क्या है फेले हाले क्या है और इसकी मिसालें क्या है अब हम इनके तालु से मालूम हासिल करेंगे आप जरूर इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपकी मालूम में इजाफा हो और आप मुख्तलिफ मुख्तलि एग्जाम अच्छी तरीके से जवाबा दे सके चलिए आगे हम देखते हैं फेले हाले मुतलक की तारीफ फेले हाले मुतलक की तारीफ इस तरह है कि वो फेल जिससे किसी काम का करना या होना मौजूदा जमाने में पाया जाए फेले हाले मुतलक कहलाता है वो फेल जिससे किसी काम का करना या होना मौजूदा जमाने में पाया जाए फेले हाले मुतलक कहलाता है और इसकी पहचान यह है कि जुमला ता है पर खत्म होता है ये सबसे अहम है कि जुमला है पर खत्म होता है इसे कहते हैं फेल हाले मुतलक चलिए अब हम ये देखते हैं कि ता है पर खत्म होने वाले जुमले किस तरह से होते हैं मिसाल देखेंगे मिसालें इस तरह है कि मैं जाता हूं यहां पर ताहू पर जुमला खत्म हो रहा है इस तरह से ये फेल हाल मुतलक है।, है मैं जाता हूं दूसरी मिसाल है सूरज चमकता है सूरज चमकता है ये जुमला है पर खत्म हो रहा है तीसरी मिसाल इस तरह है कि वो आता है ये फेले हाले मुतलक है जाता हूं आता है चमकता है ये फेले हाले मुतलक है अहमद खाता है इस तरीके से हमने यहां पर आपको समझाने के लिए यहां पर हमने चार मिसालें पेश की हैं, इस तरह की और बहुत सारी मिसालें आपकी दर्सी किताब में मौजूद हैं आप जरूर उन पर गौर करें चलिए अब हम देखते हैं फेले हाल की दूसरी है फेले हाले ना तमाम फेले हाले ना तमाम अब हम सबसे पहले इसकी तारीफ देखेंगे वो फेले हाल जिसमें काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ है बल्कि फेल जारी है फेले हाले ना तमाम कहलाता है इसकी पहचान रहा है पर जुमला खत्म होता है फेले हाल वो फेले हाल जिसमें काम अभी मुकम्मल नहीं हुआ है बल्कि फेल जारी है यानी काम अभी चल रहा है फेले हाले ना तमाम कहलाता है और इसकी पहचान ये है कि जुमला रहा है पर खत्म होता है चलिए अब हम इनकी मिसालें देखते हैं मिसालें इस तरह है कि मैं जा रहा हूं देखिए यहां पर रहा हूं मतलब अभी काम चल रहा है तो ये है फेले हाले ना तमाम दूसरी मिसाल सूरज चमक रहा है यहां पर भी जुमला रहा है पर खत्म हो रहा है यह है फेले हाले ना तमाम इसी तरीके से तीसरा है वो आ रहा है रहा है मतलब फेले हाले ना तमाम चौथी मिसाल है अहमद खा रहा है फिर से रहा है यहां पर यह भी फेले हाले ना तमाम की मिसाल हैं आगे हम देखेंगे फेले हाल की तीसरी किस्म है वो है फेले हाले एहतमाली फेले हाले एहतमाली क्या है अब हम हाँ इसकी तारीफ देखेंगे सबसे पहले किसी काम के करने या होने में शक पाया जाता है तो उसे फेले हाले एहतमाली कहते हैं या दूसरी तारीफ इस तरह है कि पहली तारीफ यह है कि किसी काम के करने या होने में शक पाया जाता है या वो फेल जिसमें किसी काम के मौजूदा जमाने में करने या होने में शक हो फेले हाल एहतमाली कहलाता है इसकी पहचान जुमला शायद से शुरू होता है इसकी पहचान ये है कि जुमला शायद से शुरू होता है चलिए अब हम देखते हैं मिसालें पहली मिसाल इस तरह है कि वो आ रहा होगा मतलब ये शक में है कि वो आ रहा होगा यहां पर शक किया जा रहा है कि वो आ सकता है दूसरा है दूसरी मिसाल है बादल गरज रहे होंगे बादल गरज रहे होंगे यहां पर भी ये शायद में जुमला है इसलिए ये फेले हाले एहतमाली है तीसरी मिसाल इस तरह है सूरज चमक रहा होगा यहाँ पर इससे ये होगा मतलब ये शायद की तरफ इशारा करता है इसलिए ये फेले हाले एहतमाली है शायद वो कल आ रहा होगा यहाँ तो ये जुमला शायद से ही शुरू हुआ है इसलिए ये फेले हाले एहतमाली है अब हम फेले हाल की किस्म देखेंगे वो है मुजर्रा फेले हाल मुजर्रा क्या है अब हम सबसे पहले इसकी तारीफ देखेंगे वो फेले हाल जिसमें मौजूदा जमाने के साथ साथ मुस्तबिल को भी बयान किया जाए फेले हाले मुजर्रा कहलाता है यानी प्रेजेंट के साथ फ्यूचर को भी इसमें बयान किया जाए तो वो फेले हाले मुजर्रा कहलाता है अब हम इसकी मिसालें देखेंगे यहां पर मेहनत कर कामयाबी मिलेगी अगर हम मेहनत करोगे यानी मेहनत करे तब हमको कामयाबी मिल सकती है यानी इसमें प्रेजेंट और फ्यूचर मिलकर है तो इस तरह से ये होगा फेले हाले मुजर्रा दूसरी मिसाल ये है काम काम करते रहो तनख्वाह मिलेगी काम करते रहो तनख्वाह मिलेगी इस तरह से प्रेजेंट और ये फ्यूचर की बात यहां पर की जा रही है यानी हाल और मुस्तबिल की बात यहां पर की जा रही है इसलिए ये फेले हाल मुजर्रा है तीसरी मिसाल है इज्जत दो इज्जत मिलेगी ये भी है फेले हाल मुजर्रा अब हम यहां पर फेले हाल के चार अकसम को एक ही पेज पर माइंड मैप करते हैं उसका अब हम यहां पर खाका देखेंगे फेले हाल की चार किस्में हैं फेले हाले मुतलक, फेले हाले नातमाम, तमाम फेले एहतमाली फेले हाले मुजर्रा। देखिए शॉर्ट में इन तमाम को हमने एक ही शीट में यहां पर आपको समझाया है ताकि आप इसे अच्छी तरीके से याद रख सकें फेले हाले मुतलक यानी जुमला ता हूं पर खत्म हो रहा है यहां पर फेले हाले नातमाम में रहा हूं इस तरीके से ये यह जुमला यहाँ पर खत्म हो रहा है फेले हाले एहतमाली में होगा पर जुमला खत्म होगा और फेले हाल मुजर्रा में यहाँ पर प्रेजेंट और फ्यूचर यानी हाल और मुस्तबिल का जिक्र होता है मेहनत कर कामयाबी मिलेगी यानी मेहनत कर ये प्रेजेंट है यानी ये हाल है और कामयाबी मिलेगी ये मुस्तबिल है इस तरीके से ये फेले हाल के चार अकसा में अब तक आपने वीडियो में जो कुछ सीखा है उसके ताल्लुक से अब हम आपके लिए यहां पर टेस्ट पेश करते हैं आप जरूर उसे हल करें और और हमें जरूर कमेंट कर, कर बताएं कि आपने इस टेस्ट में कितने निशाना हासिल किए हैं तो चलिए आपकी जांच यहां पर स्टार्ट होती है सबसे पहला सवाल इस तरह है कि रहीम आता है फेले हाल की कौन सी किस्म है रहीम आता है फेले हाल की कौन सी किस्म है तो बताइए इसका जवाब क्या है इसका जवाब है फेले हाले मुतलख फेले हाले मुतल ये है फर्स्ट सवाल का जवाब चलिए दूसरा सवाल देखते हैं तैयार रहें दूसरे सवाल के लिए वो जा रहा होगा वो जा रहा होगा फेले हाल की कौन सी किस्म है वो जा रहा होगा फेले हाल की कौन सी किस्म है वो है फेले हाले एहतेमाली फेले हाले एहतेमाली यानी यहां पर रहा होगा इस तरह से ये

फेले हाले मुजर्रा उसे कहते हैं फेले हाले मुजर्रा आखिरी सवाल आज के टेस्ट का है वो है सूरज चमक रहा है सूरज चमक रहा है को फेले हाले मुतलक में तब्दील करने पर जुमला किस तरह होगा सूरज चमक रहा है को फेले हाले मुतलक में तब्दील करने पर जुमला किस तरह होगा तो उसका जवाब होगा सूरज चमकता है सूरज चमकता है यानी ताहे पे जुमला खत्म होता है यह फिले हाल मुतल है इस तरह इस तरह यहां पर आज की क्लास का अखता होता है आप जरूर हमारे इस चैनल को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें थैंक यू